कर लेते हैं। योगिनी में इतना शक्ति होता है। योगिनी है कि माँ का जो क्लोजेस्ट सबसे पास जो रहती है, 64 योगिनीज है। 64 योगिनी, ये महाविद्या है, मान लीजिए माँ तारा है या माँ काली है या कोई भी माँ छिन्नमस्ता है, कोई भी है, या त्रिपुर सुंदरी है, उनके आसपास 64 योगिनी घूमते रहती है। और उसमें भी ऐसे लेयर रहते हैं, 64 में भी 8 रहते हैं जो एकदम माँ के एकदम करीब है। एकदम उन्हीं लोगों को पता है कि माँ कहाँ पे है, क्या करे, बाकी किसी को पता नहीं है। तो ये जब आप साधना करते हो, ये क्रम जाते जाते आपको, हम लोग तो ऐसे एक भक्ति भाव से, आप कोई भी मंदिर में जाके मैं थोड़ा हाथ जोड़ के माँ तारा अभी प्रणाम कर लिया, कुछ मेरे को ब्लेसिंग मिल गया, सही बात है। लेकिन साधना उपासना के एंगल से आप जब ये चीज़ को अप्रोच करते हो, तब ये आपको पूरा क्रम क्रॉस करके जाना पड़ेगा।